कुछ लोग इतने अच्छे होते हैं कि डर लगता है कि अगर वो छोड़ गए तो हमारा क्या होगा। मजबूरियों के नाम पर सब छोड़ना पड़ा, मजबूरियों के नाम पर सब छोड़ना पड़ा। दिल तोड़ना कठिन था मगर तोड़ना पड़ा। दिल तोड़ना कठिन था मगर तोड़ना पड़ा। इतना तो मुझे यकीन है, इतना तो मुझे यकीन है अपने लफ्ज़ों के हुनर पर। इतना तो मुझे यकीन है अपने लफ्ज़ों के हुनर पर कि लोग मेरा चेहरा भुला सकते हैं, कि लोग मेरा चेहरा भुला सकते हैं पर बातें नहीं। मत करना आज कल के ज़माने में किसी पर जल्दी से यकीन, मत करना आज कल के ज़माने में किसी पर जल्दी से यकीन। आप सोच भी नहीं सकते, आप सोच भी नहीं सकते कितने जल्दी बदल से जाते हैं लोग।